रुपया पिस्टन का हो गया, 500 रुपया भाल्व का हो गया, हेड गैस्केट है, रेसिबन होगा, हम लोग का खर्चा है, रेत का खर्चा है। तो दोस्तों और ये गाड़ी देखे ना, इसका भाईजार वाला गाड़ी, इसका रेट थोड़ा ज़्यादा पड़ेगा दोस्त। 600 रुपया तो हमको मजदूरी लेना है इससे, 600 रुपया। वो फिर 2 दिन हो गया, इससे ज़्यादा होना चाहिए। 600 रुपया हमको चाहिए, 600 रुपया गाड़ी वाला को देना ही पड़ेगा, वो कोई बात है ये नहीं। तो दोस्तों यहाँ पे जो काम किया था ये थोड़ा गजल पिन जो है थोड़ा सीज कर गया था, इसमें सीज से थोड़ा सही किए और अभी पिस्टन पिन सही से जा रहा है। तो दोस्तों हम अकेला है, अभी हम कोशिश करते हैं पिस्टन फंसाने के लिए, सिलेंडर भी फंसाते हैं, और मेरा आदमी आ जाएगा तो हम वीडियो बना लेंगे, ठीक है ना दोस्तों। तो दोस्तों फटाफट से हम क्या करेंगे, गाड़ी को अंदर ले जाता है, धीरे धीरे काम हम तैयार कर लेते, ठीक है ना दोस्तों। अभी हम लोग क्या करेंगे, होंडा का स्टैंडर्ड का न्यू पिस्टन रिंग फिटिंग करेंगे, ठीक है ना दोस्तों। तो ये हो गया था पुराना वाला पिस्टन, इस सीज हो गया था, जिनका गाड़ी उन्होंने बोला किसी तरह स्टार्ट कर दो। करीब हम लोग 2 घंटा मेहनत किए मगर स्टार्ट नहीं कर पाए, तब उनको फिर बोले गाड़ी खुलना ही पड़ेगा, तो बोले खोल दो। खुलने के बाद देखते हैं कैसा हाल होते हैं। तो हम लोग 25 का स्टैंडर्ड था, 25 का पिस्टन लगाए, उषा का नहीं मिला तो बॉयल में लगाए दोस्तों। ये काटिंग किए सिलेंडर, हम लोग बोलोग बोलते हैं, इसमें ऑयल भी डाल दिया हम। और ये देखिए ये हेड का काम भी कंप्लीट हो गया, भार डाल दिया, ठीक है ना। अब दोस्तों पिस्टन के हम लोग फिट कर दिए, अभी सब पार्ट्स तैयार है, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा दोस्त, 15-20 मिनट में स्टार्ट कर दिए गाड़ी को। थोड़ा इधर दिखाओ। तो दोस्तों हम यहाँ पे पिस्टन का रिंग भी फिटिंग कर दिए, यहाँ पे दिखाई देना है, कंप्रेसर टॉप 1 दे दे, कार्बोरेटर और टॉप 2 दे दे साइलेंसर, और दोनों स्टेप में दे ऑयल रिंग। तो दोस्तों फटाफट से हम लोग इसमें थोड़ा सा ऑयल डालते और जो है यहाँ पे देखिए वो लोग पिंग डाल दे, मतलब सिलेंडर का गैस्केट डाल दे, ठीक है ना। तो फटाफट से हम लोग इसको सेट करते हैं। तो दोस्तों देखिए पिस्टन हम लोग फंसा दे, ठीक है ना, बाहर में काम कर रहा है तो इसलिए थोड़ा दिक्कत हो रहा है। तो यहाँ पे कच्चा तार से हम लोग टाइमिंग चेन को फंसा रखा है, पिस्टन पूरा नहीं फंसा है, ठीक है ना। अभी फंसाएंगे, फिर इसका ऊपर से क्या करेंगे, टाइमिंग चेन का पेट भी फंसाते। सही सही करो, चलो सिलेंडर फंसाओ, धीरे धीरे ठेलो। तो दोस्तों देखिए फंस जाएगा अभी, ठीक है ना। चलो हैंडल को निकाल लेते हैं। तो दोस्तों चलो फंसाओ, हाँ सही से फंसाओ यार, ये भी घुसेगा ना अंदर। हाँ उठाओ, स्टेट में फंसेगा ना ये। हाँ चलो फंसाओ। तो हेड गेस्केट में हम लोग रेसिबन डाल दे दोस्तों, पिस्टन भी ऊपर आ गया, देखिए NI या IN NI या IN ऊपर का तरफ, ठीक है ना। इधर टाइमिंग पेड भी फंस गया। तो अभी हम लोग फटाफट से इसको फिट करेंगे दोस्तों, ठीक है ना। बाहर में काम हो रहा है इसलिए। तो दोस्तों फटाफट से हम लोग हेड भी फंसा लेते हैं, हेड गेस्केट फंसा दें। तो दोस्तों अभी हेड फंसाएंगे, ठीक है ना। ये फंसाओ फंसाओ फंसाओ, धीरे धीरे फंसाओ। हाँ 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 चलो धीरे, स्टेट फंसाओ, स्टेट फंसाओ, स्टेट में फंसाओ, आ जाएगा आराम से। फंसाओ, हड़बड़ी मत करो, प्यार से फंस जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। ए रुक जाओ, हाँ हाँ फंसाओ। तो दोस्तों हेड भी फंसा दे, ठीक है ना। अभी हम लोग यहाँ का 10 नंबर का 2 स्टेट लगेगा, ठीक है ना। ये अंदर में लगेगा, एक इधर एक इधर। ये बोला स्लिप था पहले से, कोई खुला था शायद, तो हम लोग अभी ये लगाएंगे। ये लो 4 स्टेट लगाओ। चलो बोल्ट फंसाओ। तो 4 बोल्ट है उधर दोस्तों। तो दोस्तों अभी रोकर के उनका असेंबली फंसाते हैं हम लोग, ठीक है ना। हाँ फंसाओ फंसाओ, बूस में फंसेगा, फंस जाएगा आराम से। फंसाओ, हिलाओ, फंस जाएगा। भाल्व को ये पे देखो, टाइफिट को। हाँ चलो फंसाओ, हिलाओ। तो हम लोग फटाफट से रोकर के उनका असेंबली फंसा लेते हैं। फंस गया ना। हाँ चलो फंसाओ। तो अभी उसका ऊपर से बोल्ट सब फंसाते हैं, ठीक है ना, 12 नंबर का। चलो फटाफट से टाइट कर लेते हैं। होंडा का स्टैंडर्ड, इसका बॉडी का हालत देखो दोस्तों, टूटा फूटा। चलो हम लोग फटाफट से अभी फिट करके टाइमिंग चेन फंसा के स्टार्ट करेंगे, ठीक है ना। तो दोस्तों चैनल पे अगर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो फटाफट से टाइट करो, हम लोग फटाफट से ये सब टाइट कर लेते हैं। तो दोस्तों गर्मी काफी, पंखा बंद किए थे इसलिए लट्ठा ना सूख जाती है ना। फिर एक बार मारते इस तरह, ठीक है ना, मारते सेल्फी दे। यहाँ पे देखो इंजन ऑयल कितना शुरू हो गया, बिल्कुल सही है। तो अभी हम लोग फटाफट से ट्रैफिक कवर लगा लेते, ठीक है ना। चलो लगाओ। तो ट्रैफिक कवर का ढक्कन लगा लेते फटाफट से हम लोग। इधर आदमी मेरा, हम लोग 2 आदमी था इसलिए बाहर में काम कर रहा है, ठीक है ना। तो फटाफट से हम लोग फंसाते। गाड़ी फोन किया था 11 बजे आ जाएगा, अभी 10 मिनट बाकी है। चलो 10 मिनट का अंदर हम लोग तैयार कर दीजिए इसको। चलो फंसाओ, इधर आएगा, इधर हम लोग फंसा लेंगे, ठीक है ना। तो दोस्तों
चैनल पे अगर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, और साइड में बेल आइकन घंटी मिलेगा उसको प्रेस कीजिएगा। जब तक बेल आइकन घंटी प्रेस नहीं कीजिएगा दोस्त तो वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं जाएगा। कई चैनल में पर डे का 1-2 वीडियो आएगा बाइक का रिलेटेड, ठीक है। टोटल कितना खर्चा होगा हर चीज हम वीडियो का लास्ट में बता देते हैं, तो वीडियो फुल देखिएगा, ठीक है ना दोस्तों। तो फटाफट से हम लोग ये सब फंसा लेते हैं। तो दोस्तों अब फटाफट से इधर कंप्लीट हो गया, हम लोग टैंक को फंसा लेते हैं, ठीक है ना। टैंक इधर है तो फटाफट से हम लोग टैंक फंसा लेते हैं। चलो टैंक फंसाओ। तो सब तो काम ही व्यस्त, फ्री थकले तो पटाई देता हूँ। चल फंसा। तो दोस्तों टैंक फंस गया अभी, ठीक है ना। अभी साइड पैनल ये सब कपड़ा मार के सीट उठ फंसा लेते हैं, फिर गाड़ी को करते हैं वॉश। हुंडा स्टनर हेडबोल का काम कंप्लीट, ठीक है ना। तो दोस्तों बहुत ही टूटा फूटा है, ठीक है ना। देखिए ये सब बांधना पड़ेगा, ठीक है ना, थोड़ा टाइम लगेगा। तो हम लोग को टैंक फिटिंग हो गया, अभी रेंज सब उठा लेंगे, ठीक है ना। बाद में बाइक को करेंगे वॉश। स्टार्ट हो गया दोस्तों। तो दोस्तों गाड़ी सीज हो गया था, ठीक है ना। थोड़ा बहुत रॉकर कम का भी साउंड है इसमें, थोड़ा बहुत, ज़्यादा नहीं है, थोड़ा बहुत है। अब थोड़ा टाइपिट का है, बाद में मिलाएंगे जब मोबाइल चेंज करेंगे तब। तो इसमें मोबाइल हम लोग काल ही डाले थे, ठीक है ना। काल नहीं दोस्त, परसों एक दिन गैपिंग था, तो अब स्टार्ट है गाड़ी। तो दोस्तों चैनल पे अगर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो फटाफट से लगाओ। तो हम लोग गाड़ी थोड़ा स्टार्ट करके रखते हैं, ठीक है ना, करीब 10 मिनट। और इधर हम लोग फिल्टर भी सफाई करते हैं, तो कपड़ा मार के साइड पैनल वैनल सब लगा लेते हम लोग। और बाहर में भी काम चल रहा है दोस्त, इसलिए थोड़ा दिक्कत हो, नहीं तो इधर देखिए काम हो रहा है ना, सुपर का सर्विस। तो फटाफट से हम लोग इसको फंसाते हैं। तो दोस्तों ये फटाफट से हम लोग पॉलिश मारते होंडा स्टैंडर को, ठीक है ना। पॉलिश मार के टेस्ट ड्राइव करते, फिर फ़ोन करते जिनका गाड़ी आके ले जाएगा, ठीक है ना। पॉलिश मार के टेस्ट ड्राइव कर लेते फटाफट से। दोस्तों ये जो होंडा का स्टैंडर का हम लोग जो हाफ इंजन खुले तो बिल्कुल कंप्लीट हो गया, ठीक है ना। वॉश कर ले, अभी हम लोग करेंगे टेस्ट ड्राइव बिल्कुल कंप्लीट। तो मारते से सब हो गया, अभी थोड़ा बहुत हम लोग टेस्ट ड्राइव करते हैं करीब 500 मीटर, ठीक है ना। हम तेल बैग किए, ठीक है ना। अभी भी स्टार्ट है गाड़ी, देखिए बिल्कुल ट्रांसफर, तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, बिल्कुल सही है। तो इसका क्या है, हैंडल टेर है। तो दोस्तों हम लोग बॉडी का काम नहीं किए, सिर्फ हाफ इंजन का काम किए। पिस्टन रिंग डाले, पिस्टन रिंग नहीं डाल दे, भाल्व डाल दिया, ठीक है ना दोस्तों। पैकिंग किट हो गया, फिर हेड का कवर का रबर लग गया, पलक लग गया, ठीक है ना। पलक चैंपियन का नहीं तो लोकल ब्रांड का दिया, ठीक है ना। और थोड़ा बहुत बॉडी का भी काम किया, ठीक है ना। तो अभी बहुत आदमी लोग इसमें खर्चा कितना है, टोटल जितना पार्ट्स लगेगा इतना ही खर्चा लगा। तो दोस्तों इसमें टोटल खर्चा आ गया 3000 में कंप्लीट गया, ठीक है ना। वॉश टू वॉश कंप्लीट, ब्रेक व्रेक चेन उन हर चीज़ मिला दिए, ठीक है ना। अभी हैंडल के नाम तो हैंडल बदलना पड़ेगा, तब जाकर लाइन में आएगा, थोड़ा बहुत कर दिया हम लोग। तो दोस्तों इसका कंप्लीट है 3000 में कंप्लीट हो गया। तो दोस्तों ये वीडियो अगर आप लोग को थोड़ा सा भी अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, और दोस्तों में जरूर शेयर कीजिएगा, ताकि हर आदमी को काम आए। बहुत आदमी घबरा जाता है, ये गाड़ी हो गया था सीज, बहुत आदमी घबरा जाता है, सीज हो गया यार 10-15 हज़ार खर्चा लगा। नहीं दोस्त, अगर इंजन खुलना पड़ेगा तो 5000 7000 जैसा पार्ट्स लगेगा। अगर ज़्यादा लगे तो 8000। तो हम लोग ठुक ठक के खुले तो खुल गया, तो खर्चा कम हो गया, 3000 में कंप्लीट हो गया, ठीक है ना दोस्तों। तो दोस्तों फिर से बोलते चैनल पे अगर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।